ने एक कैंडल मार्च निकाला है जिसमें मणिपुर को लेकर उसकी आवाज़ उठाई गई कि मणिपुर वालों को इंसाफ़ मिलना चाहिए हमारे साथ अमीन पटेल जी मौजूद है अमीन भाई जिस तरह से मणिपुर के हालात है यही हालत हमने 2002 में गुजरात में देखा था वहाँ भी उस वक्त भी बीजेपी सरकार थी और आज भी बीजेपी सरकार है वहाँ भी डबल इंजन थी इस वक्त भी जब डबल इंजन थी वहाँ पर भी सीएम ने अपना इस्तीफा नहीं दिया और यहाँ पर भी सीएम इस्तीफा नहीं दे रहे तो किस तरह से इंसाफ मिलेगा उन महिलाओं को उन बच्चियों को जिनका रेप किया गया है आज आप देख रहे हो कि हमारी सारी बहनें सड़क के ऊपर हैं और उनकी एक ही डिमांड है कि मणिपुर की हमारी बहनों को हमारे भाइयों को इंसाफ मिलना चाहिए सरकार को बर्खास्त करना चाहिए और जो भी मणिपुर के दोषी है वो तो मैजिस्ट्रेट की इंक्वायरी लगा के हाई कोर्ट के जज या सुप्रीम कोर्ट के जज को नियुक्त करके वहाँ की कार्रवाई होनी चाहिए और जो भी दोषी है उनको पकड़ पकड़ के सजा देना चाहिए और जब तक इसका इंसाफ़ नहीं मिलता हमारी बहनें थमने वाली नहीं है हमारी मुंबई के अंदर भी बहनें सब एक साथ में हमारे साथ में मिल कर के मणिपुर की हर एक बहन को और भाई को इंसाफ़ दिलाएंगे सर कैसे इंसाफ मिलेगा उस पर तो बात करने के लिए तैयार नहीं कभी अब्दुल का नाम उसमें घुसाया जा रहा है कभी उसमें गुजरात का मामला घुसाया जा रहा है कभी कहते हैं कि बंगाल की बात की जाए तो इस पर तो बात ही नहीं हो रही जैसे आप जानते हो कि एक डेलीगेशन कल मणिपुर गया था दूध का दूध पानी का पानी हो गया है आज ये बातें जो मणिपुर के अंदर थी वो मणिपुर से बाहर आई है लोगों को इसके बाद में पता चला है और आप देख रहे हो कि आप हज़ारों की तादाद में मुंबई की सड़कों पर एक सिर्फ कांग्रेस पार्टी नहीं बल्कि उसके समर्थन में पूरा मुंबई उतर के आया हुआ है और हर आदमी हर बहन की हर भाई की यही मांग है कि मणिपुर के लोगों को इंसाफ़ मिलना चाहिए और मुझको पूरा यकीन है कि इनका आंदोलन व्यर्थ नहीं जाएगा और मणिपुर के लोगों को इंसाफ़ मिलेगा के हादसे के वजह से लिया गया ऐसे और वर्षा ने हम हमने लो सब लोगों को इकट्ठा किया है इन सब बातों के लिए और हम लोग ने अच्छी तादाद में इसके लिए कोशिश की है और मुझे लगता है कि हमने काफ़ी हद तक हम लोग कामयाब रहे ये बीजेपी सरकार है बीजेपी सरकार ना किसी की सुन रही ना सुन के ले रही है पहली बा, पहली बार भी एक बार हो गया था खैरलांजी प्रकरण वो जैसा दिल दिया वैसा ही अभी दबोच लेंगे ऐसा मुझे तो लग रहा है लेकिन हमारी अमतार वर्षा तय गायकावाड़ जो आज इतने बड़े पैमाने में जो मोर्चा कैंडल मोर्चा निकाली है मुझे तो ऐसा लगता है कि महिला के ऊपर जो अत्याचार हो रही है उनके लिए कुछ ना कुछ तो होना चाहिए नहीं तो अगर महिला खाली पूरी महिला ही उतरेगी तो बीजेपी सरकार को बहुत भारी गिरेगा तो ऐसा कह रही है कि देश में अब महिलाओं को सड़क पर निकला भी निकलना भी भारी हो गया है दुश्वार हो चुका है क्या आप इस देश में अपने आप को सुरक्षित महसूस हैं जी नहीं अभी जो सरकार है उसको देख के तो हर महिला कोई भी महिला सुरक्षित नहीं है ऐसा ही दिखाई दे रहा है क्योंकि हर जगह जगह से छोटे छोटे गाँव से हर एक लड़की आती है अपने सपने पूरे करने के लिए बॉम्बे में आती है पूना में आती है माँ बाप को छोड़ के रहते हैं वो हॉस्टल में रहते या फिर कुछ भी रहते रात में निकलना पड़ता है ड्यूटीज रहती है लेकिन वो सुरक्षित नहीं है क्योंकि हर जगह वही हो रहा है बॉम्बे जैसी जगह भी ऐसे ही चीज़ें हो रही है हर हर कोने कोने में हो रहा है लेकिन ये सरकार कुछ भी नहीं कर रही है जब हमारी ताई बोलने की कोशिश कर रही थी विधान भवन में भी लेकिन बोलने नहीं दिया उनको ये टॉपिक पे बात ही नहीं छेड़ी है और अपने जो प्रधानमंत्री है वो यहाँ घूम रहे वहाँ घूम रहे वो तो ये बात पे कुछ भी नहीं बोल रही सरकार कुछ नहीं कर रही है और इसी के विरोध में हमारी ताई ने ये मोर्चा निकाला है और हम बड़ी महिलाएँ हम लोग इसमें शामिल हुई है और इसका हम लोग प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और बीजेपी के सरकार के खिलाफ हम लोग ये मोर्चा निकाले हैं महिलाओं की सुरक्षा के लिए गुजरात और मणिपुर को देखने के बाद क्या लगता है कि ये जो भीड़ होती है जो ये दंगाई होते हैं वो सारी चीज़ छोड़कर महिलाओं पर क्यों अत्याचार कर रहे हैं अभी वो महिला महिला ही कोई क्यों टारगेट कर रहे हैं पता नहीं है महिला वहाँ पे मतलब जो फोटोज दिखाई दे हमें वो देखने के लिए भी बहुत बुरा लग रहा है देख भी नहीं पा रहे हम लोग जो देख के ना हर एक हर एक इंसान वो क्या मतलब क्या उसकी रुत्ति रहेगी वो इंसान की जो कर रहे हैं वो फोटोज देख भी नहीं सकते है ऐसी ये हो के भी दो महीने हो गए लेकिन उसके लिए कुछ एक्शन नहीं है कुछ नहीं है सब अपने अपने इसमें है सरकार क्या क्या कहना चाहती है उन दो लोगों पे एक्शन होना चाहिए और पूरी भीड़ पर होने चाहिए जिन्होंने उन्हें सहानुभूति दिया और उनको ये करने के लिए उकसाया एक्शन तो सभी पे होना चाहिए क्योंकि हर अभी दो जन कर रहे थे लेकिन सामने इतने लोग खड़े थे लेकिन कोई कुछ नहीं बोल रही कोई पुलिस भी साथ में थी पीछे खड़े कितने लोग सारे खड़े लेकिन एक भी, भी एक इंसान भी नहीं बोल सकता है अरे हर इंसान अपनी बहन की रक्षा के लिए रक्षा बंधन के लिए वो रक्षा करने के लिए वो राखी बांधते भाई, भाई का भी दोष था किसी ने कुछ नहीं किया खाली देखते खड़े रह गए वो किस तरह से इसको क्यों लिया गया आज हमने ये जो कैंडल मोर्चा था वो हमारा रेडियो क्लब से गेट वे ऑफ इंडिया तक का था और हमने इसलिए लिया था कि मणिपुर के महिलाओं को हम ये बताएं कि हम उनके साथ में हैं उनको जो है वो सहानुभूति रखते हैं उनके नायक के लिए हम उनके हक के लिए हम उनके साथ में खड़ा रहेंगे लेकिन दुर्दैव से पुलिस ने हमारे सभी कार्यकर्ताओं को डिटेन किया साथ ही साथ में उन्होंने हमें भी यहाँ से डिटेन कर लेंगे हमको जाने का परविंगी नहीं दी फिर हम जब बाहर निकले तो हमको उठा के गाड़ी में लेके गए तो इस तरह से मणिपुर में भी महिलाओं को न्याय नहीं मिल रहा यहाँ पे भी महिलाओं के लिए जो है ये बिहेवियर हो रहा है ये बहुत बड़ी गलत बात है इसका मैं बहुत निषेध व्यक्त करती हूँ हम महिलाओं के साथ है भारत की महिलाओं के सम्मान के लिए उनके लड़ाई लड़ने का काम करते उस लड़ाई में मैं चाहती हूँ कि हम सभी लोग उनके साथ खड़ा रहे लेकिन वैसे यहाँ के पुलिस और यहाँ की राज्य सरकार हमें इसमें सपोर्ट नहीं कर रही है तो क्या आप ये कहना चाहते हैं जहाँ भी डबल इंजन की सरकार है वहाँ महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है उनको इंसाफ नहीं मिल रहा बिल्कुल आज हमने तो शांतता से मार्ग से लिया था हमारा कैंडल मार्च था हमको उनके ये भी बोले कि हम डिसिप्लिन से काम करेंगे हम कांग्रेस वाले बिल्कुल कायदा सी व्यवस्था जानते लेकिन जिस तरह से एक धड़पक का काम हुआ आपने पाले में जितने भी जगह पे ये बैरिकेड सब सब जगह पे बैरिकेड लगाने का काम हुआ कोई भी रास्ता खाली नहीं रखा गया ये सब गलत चीज़ें हैं ऐसा मुझे लगता है महिलाओं पे जहां भी अत्याचार हुआ वहां पर हमेशा बीजेपी के लोग सामने नजर आए कहीं पर उनके लिए विरोध प्रदर्शन निकाला गया कि रेपिश को बचाओ और गुजरात में आपने देखा कि महिलाओं के रेप करने वालों को आज़ाद छोड़ दिया गया और मणिपुर में यही देखा जा रहा है कि जिन्होंने रेप किया जिन्होंने ये हरकतें की उनको बचाने की मीडिया भी कोशिश कर रही है बिल्कुल आप देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट को इसमें आना पड़ा और सुप्रीम कोर्ट ने इसमें कहा है कि जिस तरह से कार्रवाई होनी चाहिए या कार्रवाई नहीं हो रही है तो मुझे इस बात से कहना पड़ेगा कि हम ये इच्छा व्यक्त करते हैं चाहे भारत की किसी भी राज्य की महिला उसको सुरक्षित तो और उसको सम्मान की ज़िंदगी देना यह केंद्र राज्य की सरकार ज़िम्मेदारी है जहाँ ये कमज़ोर पड़ जाते हैं वहाँ पर जो है ये लड़ाई शुरू हो जाती है ये हमारी जो मोमेंट थी आज वो उन्हीं के सपोर्ट के लिए थी लेकिन दुर्दैव से यहाँ पे मालूम है आपको महिलाओं के बारे में सोच क्या है तो वो हमेशा उनकी सोच दिख के आती है और शांतता पूर्व जो आंदोलन करना था उसको भी बंद करने का काम होता है कल हमने कुछ मणिपुर के लोगों से बात की वो रो रो के कह रहे थे कि आज भी हमारे परिवार वहाँ परेशान है लोग जो है वो झूठी खबर दिखा रहे हैं लेकिन हमारे परिवारों के साथ आज भी अत्याचार हो रहा है बिल्कुल अभी तक मणिपुर जल रहा है सबको मालूम है सब मदद की तुहार मांग रहे हैं लेकिन दुर्दैव से देश के प्राइम मिनिस्टर को अमेरिका जाने के लिए फुर्सत है लेकिन मणिपुर जाने के लिए और महिला बाल विकास मंत्री को संसद में बहुत बोलने का है लेकिन रामलीला मैदान पर जाने की उनके पास वक्त नहीं है तो जब अगर मानसिकता ही ऐसी रहेगी तो उनसे हम क्या उम्मीद कर सकते हैं उनके डेलीगेशन जा में जाके महाम राष्ट्रपति से बात कर करेंगे संसद में उनकी बात रखेंगे मा, माननीय राज्यपाल से उनकी कल चर्चा रही और मैं समझती हूँ कि दोनों महिलाएं हैं माननीय राज्यपाल भी महिलाएँ वहाँ की और देश के राष्ट्रपति भी महिला है तो महिलाओं को न्याय देने के लिए वो सरकार को बर्खास्त करेगी और उसके ऊपर कड़ाई कार्रवाई होगी जो में क्या अब और कोई कार्यक्रम लेना चाहते हैं मणिपुर को लेकर बिल्कुल आने वाले दिनों में और कार्यक्रम होगा क्योंकि जब तक उनके छत पे सर सर के ऊपर छत पे नहीं आता है और बच्चों को हम लोग न्याय नहीं दिलाते तब तक यार महिलाओं को न्याय नहीं तब तक लड़ाई चलती रहेगी आम्ही खरं तर त्या ठिकाणी जाणार होतो रेडिओ क्लबपासून ते आम्ही गेटवे ऑफ इंडियाला परंतु दुर्दैवाने सर्व कार्यकर्त्यांना त्या ठिकाणी विविध स्टेशन स्टेशनमध्ये डिटेन करण्यात आलं आम्ही सातत्याने पोलिसांना सांगितलं की आम्ही शांततेच्या मार्गाने महिलांच्या बरोबर आहोत त्यांचा लढाई लढायचं काम आम्ही त्या ठिकाणी करत आहोत परंतु दुर्दैवाने आम्हाला पोलिसांनी जाऊ दिलं नाही मला सुद्धा इथे डिटेन केलं आणि ज्यावेळी आम्ही बाहेर गेलो त्यावेळी उसून आम्हाला गाडीत टाकण्याचं आमच्यावरती फोर्स पापडण्याचं काम त्या ठिकाणी झालं ही महाराष्ट्राच्या इतिहासामध्ये दुर्दैवी घटना या ठिकाणी मी राज्य सरकार

चीज़ करते हैं तो लेकिन ले उनकी बीवी उनके बीवी पर भी यह हादसा हो गया तो बहुत शर्मनाक बात है सरकार को कुछ ना कुछ करना चाहिए हम लोग बार बार मोर्चे निकाल रहे हैं हर एक बात हमारी सरकार कांग्रेस पक्ष हमारी तरफ हर चीज़ करने के लिए तैयार है हर एक चीज़ कर रहा है उसके खिलाफ लेकिन आगे से कुछ रिस्पॉन्स नहीं है फिर भी इन तमाम घटनाओं से महिलाओं पर एक ही चीज़ साबित होती है कि वो चाहते वो यही कहते हैं कि महिलाएं अब इस देश में सुरक्षित नहीं हैं जब से ये सरकार आई है महिलाओं के साथ अत्याचार बढ़ता जा रहा है उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है आप देख रहे हैं जनता प्रभाव और न्यूज इंडिया